हेलो फ्रेंड्स। वैसे तो हम कई वीडियो में मिल चुके हैं आपसे, और आज फिर मैं रूबरू हूँ गोवर्धन आपके सामने ये लेके अड़ूसा। आप पहचान लें इसको, बहुत ही काम की चीज़ है। इसके ये बहुत बड़ा पौधा हो जाता है, 2 फीट से लगाकर तकरीबन 10 फीट तक हो जाता है, और इसमें ये सफ़ेद फूल आते हैं और इन्हीं से कैप्सूल नुमा संरचना निकलती है जिसमें से इसके बीज बनते हैं। दोस्तों, ये तो इसके परिचय के बारे में परिचय है। ये आप देख लीजिए, इसके बारे में मैं आपको सारी चीज़ बता रहा हूँ। इसको पहचानना कैसे है, सबसे बड़ी बात यही है कि आप इसको पहचाने कैसे। बहुत से हमारे दर्शकगण कहते हैं कि हम अड़ूसा पहचानेंगे कैसे, तो आप इसको आराम से देख लीजिए। ये इस तरह से ये इसके फूल, और ये आपकी इसकी मंजरियाँ, मतलब जो फूल निकल रहे हैं, आप वैसे तो इसको इस रूप से इससे जल्दी पहचानेंगे। और लंबी पत्तियाँ, आम के जैसी पत्तियाँ होती है। ये मैं आपके लिए तोड़ कर लाया हूँ स्पेशल से। तो दोस्तों, ये तो हुआ इसकी पहचान। ये सर्दियों के दिनों में इनके फूल आते हैं और फलियाँ भी आती है। तो अब इसका उपयोग मैं आपको बता ही दूँ। आप भली भांति परिचित हैं, पहले भी हमने इस पर वीडियो बनाया था दमे के बारे में। तो और आज भी मैं वही गले के संबंधित रोगों की निदान के लिए लेकर आया हूँ इस अड़ूसे को। दोस्तों, करना क्या है, वैसे तो अड़ूसा एक अनिवार्य अंग है। जो भी काढ़ा बनता है, जो भी आयुर्वेदिक सिरप बनती है, उसमें अड़ूसा अवश्य होता है। अड़ूसे के बिना आयुर्वेदिक सिरप, कफ सिरप अधूरी है, यानी कि एक अनिवार्य घटक है। अब रही बात, आप घर पर इसका ताज़ा जो काढ़ा तैयार कर सकते हैं या कफ सिरप बना सकते हैं, वो ताज़ा, आप जानते हैं, जो ताज़ा होती है उसकी बहुत ही महत्व ही अलग होता है, और उसके रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे और जल्दी आते हैं। दोस्तों, अड़ूसे के बारे में जो मैं बता ही रहा हूँ, तो अब बहुत सारी बात नहीं करते हुए आगे आपको बताता हूँ। इसमें आप खांसी के लिए, जो आपका कफ जमा हुआ है, उसको हटाने के लिए मैं आपको इसका योग बता रहा हूँ। वैसे इसकी तासीर ठंडी होती है। इसकी ठंडी तासीर के कारण ही इसके अंदर, इसके काढ़े के अंदर हम तुलसी और पिपली और काली मिर्च और शहद का इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों, इसके जो आप एक काढ़ा तैयार करते हैं, तो मैं बता दूं, इसकी जो ये पत्तियां और ये फूल और पत्तियां ले साथ में। अगर आप देख लें कि 3 भाग ये हैं, तो एक भाग तुलसी की पत्तियों का लें, और इन सबको आप स्टीम करें, उबाले नहीं, स्टीम करें अच्छा से। जब आप इसको भाप में पका देंगे, बिल्कुल ये पक जाएगा, बिल्कुल मुलायम हो जाएगा, तो इसको आप निचोड़ें। इसको निचोड़ के इसका अच्छा सा सारा, मतलब सार निकाल लें। और जब इसका सार निकाल लें इसका, तो इसके अंदर पिपली, काली मिर्च, पिपली आप आधा इंच पिपली ले लीजिए, पिपरी भी बोलते हैं, और 7-8 नंग काली मिर्च के ले लीजिए, और कुछ चाहे तो आप एक आध लौंग भी ऐड कर सकते हैं। और फिर इनको अच्छे से मिलाइए। इन सबको, तुलसी और काली मिर्च और पिपरी, और इनको अच्छे से आप मिलाइए। इसका जो आप स्टीम में किया हुआ इसका जो रस निकालेंगे उसको, जब ये बहुत अच्छी तरह से मिल जाए, तो इसके ऊपर, इसमें आप ऊपर से शहद ऐड करें। पहले से शहद ऐड नहीं करें, ऊपर से शहद ऐड करके, और इसको आप जो भी आपका प्रभावित है कफ से या खांसी से, जिनको एक्सपेक्टोरेंट की ज़रूरत है, यानी कि जिसके फेफड़े साफ़ करने हो, बलगम जमा हो ख़ास तौर से, उनको आप इनका सेवन कराइए।
दोस्तों बहुत जल्द और बहुत ही प्रभावी इसका रिज़ल्ट देखने को मिला है और ये शास्त्रोक्त है और हम पूरी शास्त्रोक्त खोजबीन करके ही आपके सामने ये नुस्खे लाते हैं। तो दोस्तों वैसे तो इसके और भी बहुत सारे योग और प्रयोग हैं। वैसे भी हमने आपको पहले भी बताया है कि ये आपके हृदय की मांसपेशियों और श्वसन के जो आपके जो अंग हैं यानी कि लंग्स हैं, फेफड़े हैं, उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा है। उनके ये श्वसन क्रिया को भी नियमित करता है और नियमित इसलिए करेगा कि आपके फेफड़ों को स्वस्थ करेगा। फेफड़ों की जो मांसपेशियां हैं उनको ये मजबूत करता है, उनको बलशाली बनाता है, जिससे कि आपके फेफड़े सुचारू रूप से काम करें और उनके अंदर आपके जो बलगम है उसको बाहर एक्सपेल करता है यानी कि बाहर धकेलता है। दूसरी चीज़ जो हृदय की जो मांसपेशियां हैं उनको भी ये मजबूत बनाता है। दोस्तों इसमें बहुत सारे एल्कलाइड वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती है जो मैं आपको सारी बताने से तो कोई फ़ायदा नहीं है, पर मैं चाहता हूँ कि आप इसका ज़रूर फ़ायदा उठाएं। विशेषतर सर्दियों में आप इसके काढ़े का सेवन करें और आप देखिएगा कि श्वसन संबंधी और गले के संबंधी जो भी सारी आपकी व्याधियां हैं, जो भी बीमारियां हैं, वो आपको तुरंत हटेगी और इसके जो फ़ायदे हैं आप अनुभूत करके ही उठा सकते हैं। वैसे तो आप देखें और मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसके फ़ायदे उठाकर मुझे ज़रूर अवगत कराएंगे। कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे ज़रूर बताएंगे कि आपको कैसे लगा। दोस्तों बहुत सारे वीडियो लेकर आता हूं और आपसे उम्मीद भी रखता हूं, मैं कोशिश भी करता हूं कि आपके सामने अच्छी सी अच्छी चीज़ लेके आऊं। तो यही इसी उम्मीद के साथ कि ये वीडियो आपको कैसे लगा आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताएंगे। आपके जो श्वसन संबंधित, आप जानते हैं कि सारी चीज़ें श्वास से ही चलती है। जब आपका श्वसन तंत्र और आपका गला, आपके फेफड़े सारे अगर सही हैं तो निश्चित रूप से आपको शरीर बहुत अच्छा रहेगा। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में भी इसका कोई सानी नहीं है। तो ये मैं आपको अड़ूसा आप एक बार फिर इसका अवलोकन कर लीजिए, देख लीजिए। इस तरह से फूल और बहुत ही सहज प्राप्य हर जगह आपको ये मिल जाता है। सर्दियों में विशेष तौर से इसकी बहार होती है, तो कुदरत ने ही दिया है कि सर्दियों में ही इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो सर्दियों में ही ये पौधा बहुत अच्छा खिलता है, फलता है, फूलता है और आपके उपयोग के लिए हमेशा तैयार मिलता है। साथ ही दोस्तों मैं अड़ूसे के बारे में बहुत सारे वीडियो बना सकता हूँ, पहले भी बना चुका हूँ, परंतु ये जो स्वास्थ्य से संबंधित सारी बीमारियाँ हैं उसके लिए आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। और वीडियो कैसा लगा मैं आपके सामने फिर लेकर कुछ ही दिनों में हाजिर होऊंगा। तो दोस्तों एक लाइक और शेयर तो बनता ही है, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।